हमारे डायमंड प्रिंस्ट एंड यहाँ पर देखो ऋषि यहाँ पर आए हुए हैं। और कौन जीतेगा भाई, कुछ देर में हम लोग आपको बताएंगे और एक बड़ी जीत होगी जो भी यहाँ पर जीतेगा। फिर गाइस यहाँ पर देखो आप लोग अटैक होना स्टार्ट हो चुका है और बहुत ही डेंजर मैच होता हुआ भाई इनके बीच, जहाँ पर देखो कितना बुरा अटैक कर रहे हैं डायमंड के ऊपर। आज के दिन मैं लगता है यहाँ पर जीत पाएंगे। That's just disrespect right there. I kind of like it. And Priest fends him off. Boom! Running STO plants him. Nicely done. Oh! Hip drop. And Priest is brought to a disadvantage now. Priest has to find a way to right the ship here. Priest doing what he can to stop the beatdown. That could be the spot Damian was looking for. These two are clearly fired up, going blow for blow. Great wherewithal on the counter. Slugging away with everything they've got. Strength of Damian Priest. Usually, speed works against folks the size of Priest, but Damian has agility on his side, too. I'd say Priest's current weakness is his unchecked aggression. While it has led him to victories, it also leaves him open to making mistakes. Not very often, mind you, but it does happen. All the way down. Making the arm numb makes your opponent very vulnerable. Shot right to the back of the neck. Ah, yeah, Rikishi is feeling the energy right now. Placed into the corner. Priest tied that one. Super! Nice takedown. Stack them up. Gets his shoulder up before the two count. Still has enough energy for the simple kick out. And he rolls out to create some separation. He should have created separation by never coming out here. He's getting a little battered now. He heads outside, count out. The sleeper in. Gets to the ropes, forcing the break. A lot of damage done, but the ropes offer a reprieve. Ooh, pinpointing the trachea. Oh, shot right to the kidney. Is picking the competition apart. A smother from the top. Elbow drop. Absolutely squashed their opponent there. The cover. Fending off a two count there. Not getting the two at this point has got to say something. Boom. Ah, look at this. Targeting the arm. He's on his heels a bit now. Statement beat. He thinks he has it. No, he kicks out. Showing his determination there with that kick out. Ooh, bullseye. Oh, man, he is more than fired up right now. Big forearm. Hoist it up. Gonna be agonizing for the arm. And Rikishi channeling his energy here. Hit drop. I've been waiting to see that. Uh-oh. Rikishi driver. अभी यहाँ पर देखो आप लोग बहुत ही खतरनाक यहाँ पर अटैक कर रहे हैं। डायमंड प्रिंस के साथ यहाँ पर रिस्क यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर उठा लिया है, लेकिन डायमंड प्रिंस भाई पहले से ही तैयार थे अटैक करने के लिए और यहाँ पर कामयाब भी होते हुए
और बारे यहाँ पर भाई बड़े हमले करके पूरे मैच को तबाह करने की, पूरा मैच यहाँ पर जीतने की, और यहाँ पर लगता है डायमंड क्रश तैयार भी, और यहाँ पर भाई और भाई भाई साहब ये क्या था, इतना वजन यहाँ पर भाई, कितना वेट होगा यहाँ पर देखो आप लोग, और यहाँ पर डिस्ट्रॉय पिन कर दिया है, 1, 2 और 3, और भाई साहब डायमंड क्रश भाई मानना पड़ेगा इनको आज के दिन, और भयंकर प्ले करते हैं। गाइस कैसे हैं आप लोग, आपका स्वागत है एक ज़बरदस्त वीडियो के अंदर। हम लोग भाई बात करने वाले हैं पूरे स्मैकडाउन रो और जो भाई मैचेस हो सकते हैं भाई क्या होगा यहाँ पर भाई, बहुत तगड़ा मैचेस होने वाले हैं और आप लोग भाई रेडी रहिएगा क्योंकि खुद यहाँ पर भाई जो यहाँ पर बलिस्टा जो हैं तो फाइट करने जाते हैं भाई ड्रू मैकइंटायर के साथ, ऐसे यहाँ पर न्यूज़ आ रही थी, यहाँ पर खुद आया भी है वीडियो भाई, यहाँ पर द किलर्स गेम रेड कारपेट, यहाँ पर कुछ भाई इशारा दे रहे हैं तरफ से भाई, कह सकते हो आप लोग कुछ यहाँ पर इशारा दे रहे थे, और यहाँ पर शायद तक बरिष्ठा कुछ बड़ा कर सकते हैं अगर यहाँ पर वापसी करेंगे तो, वरना भाई यहाँ पर रियल बात है या फिर नहीं वो तो भाई कंफर्म नहीं है, लेकिन जब आएंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक भाई सबको पता ही लग जाएगा क्योंकि अभी जो हम लोग बात करेंगे भाई यहाँ पर जो ट्रिपल एच हैं वो यहाँ पर भाई बिल्कुल न्यू ईरा यहाँ पर लेके आए हुए थे स्मैकडाउन का हेल इन अ सेल के अंदर, और भाई बिल्कुल यहाँ पर ट्रिपल एच का जो सोच भाई बहुत ही बढ़िया यहाँ पर होने वाली है क्योंकि बहुत ही कमाल का इम्प्रूवमेंट यहाँ पर धीरे धीरे करने वाले हैं और यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा आपको। और रैंडी ऑर्टन टीम्स भाई जो है केविन ओवेंस के साथ है और इंडो फाइट हुआ और जीत भी हासिल करी है, और इसके बाद कार्मेलो यहाँ पर जो है एंड्रेड जो है उन्होंने भाई हरा दिया, उन्होंने डाउन कर दिया था कार्मेलो हेस को और एक बड़ी जीत अपने नाम करी है। एंड्रेड लेवन जो यार अभी बहुत दिनों से गायब थे और भाई अचानक से आ गए थे तो भाई यहाँ पर मैचेस को जीत भी रहे हैं, और जो एंड्रेड का मेन फोकस और वो मेन फोकस होने वाला है वो है एल एन आइट के साथ यहाँ पर फाइट करने का और वो US टाइटल को जीतने का भाई बहुत ही बड़ा यहाँ पर भाई उनका चांस है इस मैच को जीतने का। यार यहाँ पर कई सारे मैच को जीता है तो लगता भी है भाई यहाँ पर जीतने का चांस बढ़ने वाले हैं, और अभी तो भाई हम लोग देखते हैं। और नेक्स्ट DIY टीम के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्योंकि उन्होंने बोला हुआ था भाई टैग टीम टाइटल वो लोग छीनने वाले हैं ब्लड लाइन से, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ नहीं है अभी तो भाई नहीं हुआ है, लेकिन आने वाले समय में हो भी सकता है कि यहाँ पर DIY टीम मतलब इससे पहले भाई चैम्पियन थी टैग टीम चैम्पियन रहती लेकिन उन्होंने भाई छीन लिया था सोलो सिकोवा की टीम ने ब्लड लाइन ने, तो यहाँ पर भाई थोड़ा सा दिक्कत हो चुका था ना भैया DIY टीम बहुत तगड़ा प्ले कर रही थी और यहाँ पर भाई बेस्ट वीक चल रहा है अभी भाई बहुत ही बढ़िया मैच को देखने को यहाँ पर मिलता हुआ सभी को, तो यार इसलिए यहाँ पर कैसे होता है बेस्ट वीक चल रहा है सबका। और जियो सोस रोन बेरिकर के बीच भी जो फाइट है बहस है वो चलने वाली है, बैक स्टेज जो फिन बैलर थे रियल रिप्ले से बात कर रहे थे यहाँ पर जो भी है क्यूर जो अभी ब्लेम है वो लगा रहे थे फिन बैलर के ऊपर, रियल रिप्ले भाई तुमने जो किया है भाई बहुत बुरा हुआ है और किया भी बहुत बुरा है, लेकिन फिन बैलर ने बोल दिया भाई यहाँ पर मैंने कुछ नहीं किया है और सब कुछ यहाँ पर तुम लोग भाई देख लो। यहाँ पर बहस चल रही थी, वहाँ पर आते हैं जेम्स सोस और बोले भाई क्या प्रॉब्लम है मुझे बताओ क्या दिक्कत है, लेकिन फिर बजा ने बोल दिया भाई कुछ नहीं भाई यहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं है, और यहाँ पर छोटी मोटी बात हुई थी और वहाँ से चले गए थे ऐसा कह सकते हो। अब रियल रिप्ले के साथ रहकर अभी उनका साथ फुल देने वाले हैं और
फिन बेलर ने कहा था भाई तुम अपना ध्यान दो भाई अपना आईसी चैंपियनशिप के लड़ने पर, और मैच को जीतने के लिए भाई तुम्हें लड़ना पड़ेगा। और यहाँ पर फिन बेलर तो अलग हो चुके हैं, लेकिन भाई बहुत पछतावा हो रहा होगा उनको। और यहाँ पर जो ड्रोन ब्रेकर हैं वो भी यहाँ पर अलग ही लेवल पर चला रहे हैं भाई अभी तो, क्योंकि हमारे फिन बेलर क्या नाम ड्रोन ब्रेकर हैं उनका मैच छूट रहा भाई जी उसूल के साथ, तो भाई बहुत ही लफड़ा होने वाला है मैच में। और चांस भी बढ़ेंगे न्यू चैम्पियन पाउंड करने के तरफ, क्योंकि हमारे जे उसूल विनर है, चांस भाई उन्हीं के लगते हैं। आप लोग बताओ भाई किसके लगते हैं चांस, भाई भाई मान लो भाई वही हो जाएगा विनर। और जो भी होगा जहाँ पर देखते रहना भाई आप लोग बने रहना, यहाँ पर ऑटोमेटिक भाई पता चलता ही रहेगा धीरे धीरे।